नहीं, थोरेसिक के लिए सीधे लेटो, वो वाला करो, गन शॉट वाला। सीधे हो जाओ, हाथ इधर, ये वाले हाथ को ऐसे रखो। इसे हम काउंट कर लेते हैं। ये सर्वाइकल यहाँ खत्म। T1, T2, T3, T4, T5। ब्रीद इन, सीधे हो जाओ, लेग भी सीधे करो। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। शाबाश, ये बढ़िया है। बट